हेलो गाइस, अभी हम आ रहे हैं और आप लोग आज जो बात बोलने वाले हैं और वो थोड़ा ध्यान से और पूरी वीडियो जरूर देखिए, लास्ट तक वीडियो देखिए, सारा कुछ समझ में आ जाएगा बिल्कुल। अभी देखिए, आप लोग को वीडियो बना रहे हैं, चाहे कुछ भी कर रहे हैं, चाहे कहीं भी काम कर रहे हैं, उससे हमें कोई मतलब नहीं है। और चाहे जो बंदा वीडियो में क्या बात बोल रहा है, बात को समझिए। देखिए, मैं कहना चाहता हूँ आप लोगों से कि कैसे वीडियो को डालना है, कैसे अपलोड करना है और आगे वीडियो कैसे चलेगी, सब्सक्राइबर कैसे बढ़ेगी, व्यूज कैसे आएगा। ये देखो बहन जो कहाँ बैठा हुआ है। और अभी एक बंदे को देख रहा था, अभी किसी का वीडियो देखा, वो वीडियो डाला, कॉपीराइट मिल गया। बोल रहा था कमेंट में, भैया मेरे वीडियो पे कॉपीराइट आ रहा है। मैं बोला वीडियो ऐसे नहीं डालना है, अच्छे से डालना है, सारा कुछ एडिटिंग वगैरह सारा कुछ करके वो सारा इस वीडियो में बताएंगे अभी। और लास्ट वीडियो देखिएगा, सारा वीडियो में हम यही बात करेंगे आज।